नीमच कृषि उपज मंडी में तेज बारिश के कारण किसानों को तबाही का सामना करना पड़ा। हजारों की उपज आंखों के सामने भीगती रही और किसानों के चेहरे मुरझाते रहे। 4 दिन की छुट्टी के बाद कृषि उपज मंडी खुली। किसान अपनी अपनी फसलें लेकर आए थे, लेकिन अचानक वहां बारिश हो गई, जिससे किसानों में अफरा तफरी मच गई। कई किसानों ने अपनी फसलों को त्रिपाल से ढककर बचाने की कोशिश करी, लेकिन बारिश ज़्यादा होने की वजह से सोयाबीन और असगन की फसल पानी में घुल गई, जिससे किसानों को काफ़ी नुकसान हुआ।